दोस्तों सब्सक्राइब करें अपने इस चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि लगातार नोटिफिकेशन हमें मिलते रहें। तो साथियों आज हम अपने इस पास जो मेमोरी कार्ड होता है कई बार ख़राब हो जाता है, फिजिकल डैमेज हो जाता है, जैसे पर्स में रखने से या किसी और वजह से, तो हम उसे किस प्रकार से ठीक कर पाएंगे और दोबारा से इस्तेमाल कर पाएंगे, उसके लिए हम जानते हैं हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो हमें इस प्रेस की ज़रूरत पड़ेगी, आयरन की, इलेक्ट्रिक आयरन की, और एक खाली जो टेक्स्ट बुक होती है ये, और हमारा जो एक मेमोरी कार्ड जो ख़राब हुआ है वो, इन तीनों चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी हमें। बस इसके लिए हमें इसको प्रेस को लगाना पड़ेगा गर्म करने के लिए, और इसे कॉटन पे सेट कर देंगे ताकि ये मैक्सिमम पे गर्म हो सके। मैक्सिमम पे गर्म होने के बाद हम क्या करेंगे, मेमोरी कार्ड को, ये जो टेक्स्ट बुक है इसके अंदर दो ऊपर के पेज छोड़ के अंदर में इसके हम इस मेमोरी कार्ड को इसमें डाल देंगे, और जो इसका उठा हुआ जो स्लॉट होता है मेमोरी कार्ड का, उस स्लॉट को हम पूरी तरह बाहर रखेंगे, मतलब जो लगभग 1 mm का हिस्सा है वो बाहर रखेंगे, और इससे जो प्रेस गर्म हो चुकी है, हमारी आयरन गर्म हो चुकी है, उससे इसके ऊपर हम रब करेंगे हल्के हल्के से। ये हमें प्रतिक्रिया जो क्रिया ये करनी है लगभग 30 से 40 सेकंड तक हमें इसके ऊपर हल्के हल्के हाथ से ऐसे ये हीट प्रेस इसके ऊपर रखे रहनी है, और इसे हम कंटिन्यू करते रहना है। ऐसा करते रहेंगे और लगातार हम इसे ऐसे बनाए रखेंगे इसके ऊपर, ताकि इसकी जो हीट है वो इसमें आराम से जा सके। और सारी मैं आपको क्लियरली बता दूं कि सबसे लास्ट वाला जो है तरीका ये मेमोरी कार्ड को ठीक करने का ये है। इससे अगर इससे पहले आप और किसी और तरीके से कर पाते हो, जैसे कंप्यूटर से, लैपटॉप से हेल्प करके उसका कुछ कर पाते हो, तो वो बहुत ही अच्छा है। ये तरीका आपको सबसे लास्ट में यूज़ करना है जब किसी भी तरह आपका मेमोरी कार्ड ठीक ना हो पाए। ये बस आपको इसमें मदद करेगा, या तो आपका मेमोरी कार्ड 100% ठीक हो जाएगा या 100% आपका मेमोरी कार्ड ख़राब हो जाएगा। तो सर इसके लिए आप बस सबसे लास्ट में इसको अपनाएं। और मैंने ये 3 मेमोरी कार्ड के ऊपर यूज़ किया, जिनमें से एक मेमोरी कार्ड आराम से फ़ोन में काम कर रहा है, और जिसका वीडियो मैंने बनाया मेमोरी कार्ड ये वही है जो आराम से मैंने करके देखा इस प्रतिक्रिया से, और ये ठीक भी हुआ और मेरे दूसरे फ़ोन में आराम से वर्क भी किया। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे इस चैनल पर बताई गई बातें आपको अच्छी लगे और आपका कुछ ज्ञानवर्धन हुआ हो या आपका कुछ काम आई हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक और शेयर भी करें। अभी हम देखेंगे दूसरे फ़ोन में इसको डाल के देखेंगे ये मेमोरी कार्ड वर्क किया कि नहीं किया, इसका क्या रहता है। हम अपने दूसरे फ़ोन में इसको डालकर अभी चेक करेंगे और पता लगाएंगे कि ये काम करेगा या नहीं कर पाएगा। और साथियों मैं आपको बता दूं कि दोबारा से कि ये आपका लगभग 40% जो है वो पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा इसमें आपको। मतलब आप 4 पे या 5 मेमोरी कार्ड पे ट्राई करोगे, या तो उसमें से 2 या 1 मतलब उसमें से हो जाएगा चालू, मतलब ठीक हो जाएगा, वरना फेंकना तो है ही आपको। तो इसको ट्राई करने में आपको कोई हर्ज नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया, मैंने 3 पे ट्राई किया था। हमारे इसे जमालपुर चौक, अपना जो चौक है उस पर एक शॉप है, उसमें कंप्यूटर का और इसका मोबाइल का काम करते हैं हम, तो उसमें हमने देखा था, तो एक्सपीरियंस से आई ये चीज़। थोड़ा सा करने के बाद पता लगा कि ऐसे भी ये रिपेयर हो जाता है, क्योंकि इंटरनल स्ट्रक्चर जो टूट जाती है इसकी, वो दोबारा से पर्स वगैरह में रखने से तो वो दोबारा से हीट की वजह से अपने एरिया को कवर कर लेता है। ठीक है सर, हमने देखा कि हमारा ये जो मेमोरी कार्ड है इसमें आराम से फ़ोन में वर्क किया, इसका सिग्नल भी दिखाई दिया। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।